जब सर्दियों का मौसम आता है तो उसमें कई सारी बीमारी आ जाती है, तो उनके बीमारियों के उपचार के लिए कुछ प्रमुख टेबलेट जो मार्केट में उपलब्ध है उसमें है चेस्टान कोल्ड टेबलेट। चेस्टान कोल्ड टेबलेट जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है जब सर्दी होती है या खांसी हो या बुखार हो उस प्रॉब्लम में। अगर इसमें हम बात करें हीलिंग कफ एंड कोल्ड टेबलेट की, तो हीलिंग कफ एंड कोल्ड टेबलेट ये सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है जब खांसी की समस्या हो या जुकाम की समस्या हो, तो उसमें यूज़ किया जाता है चेस्टिक कफ एंड कोल्ड टेबलेट। चेस्टिक कफ एंड कोल्ड टेबलेट जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है जब रनिंग नोज की कंडीशन आती है या जकड़न की शिकायत हो या शरीर में पेन हो रहा हो या हेडेक की समस्या हो, तो वहाँ पे इस टेबलेट का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। कोड्रल डे एंड नाइट, कोड्रल डे एंड नाइट कैप्सूल और टेबलेट दोनों फार्म में आती है। ये काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है जब सर्दियों के मौसम होती है, तो उसमें जो रनिंग नोज की प्रॉब्लम होती है उसके ट्रीटमेंट में इसका काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है।